अंकुश भाई 50,000 का बजट है, 6 GB का ग्राफिक कार्ड चाहिए, और आप बताइए इसके साथ में क्या क्या दे सकते हो। भाई 6 GB छोड़ो, मैं आपको 8 GB के साथ पूरा पीसी दे दूंगा। देखते जाइए क्या क्या मिलेगा। अपन इसमें यूज करेंगे Ryzen 5 का 5600F का प्रोसेसर विद इसमें B40 बोर्ड रहेगा विद 16 GB रैम, DDR4 की इसमें रैम रहेगी, 512 GB SSD विद इसमें RX 580 का 8 GB वेरिएंट का DDR6 का ग्राफिक कार्ड मिलेगा विद इसमें गेमिंग कैबिनेट, 4 फैन का फुल ATX विद इसमें 550 वोल्ट 80+ वॉल्ट का SMPS के साथ। ये टोटल पीसी की कॉस्टिंग जाती है सिर्फ 50,000 ऑल इंक्लूसिव जीएसटी के साथ। एंड अगर आपको भी अगर सीओडी पे ऑर्डर करना है, ये नीचे दिए हुए फोन नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करो,